जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है सर्दियां आ गई हैं, मुर्गियों को और परिंदों को ठंड से बचाना बहुत जरूरी है। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने मुर्गियों के खुडों के ऊपर पहले जो कपड़ा लगाया हुआ था और अब मैंने शॉपर लगा दिया। मैंने ऐसा क्यों किया अभी आपको बताता हूँ। अगर तो आप लोगों का ताल्लुक पोल्ट्री या परिंदों से है तो ये वीडियो आप लोगों के काम आने वाली। आप जल्दी से इस वीडियो को सेव कर लें। अक्सर लोग कमेंट करते हैं कि मेरी वीडियो सेव नहीं होती। अब मैं उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैंने सेव का ऑप्शन खोल दिया। अब आप मेरी वीडियो इजीली सेव कर सकते हो। चलो दोस्तों अब आप लोगों को बताता हूँ कि मैंने मुर्गियों के खुडों से ये कपड़ा हटाकर शॉपर क्यों लगाया है। हम मुर्गियों के खुडों के ऊपर कपड़ा इसलिए लगाते हैं कि उनको ठंड से बचाया जा सके। कपड़ा लगाने का बहुत बड़ा नुकसान ये होता है कि मुर्गियां ठंड से तो बच जाती हैं लेकिन रोशनी से महरूम हो जाती हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सर्दियों के दिन छोटे होते हैं, सुबह 10-11 बजे सूरज निकलता है और शाम को 4-5 बजे गुरूब हो जाता है। इससे ये होगा कि अगर आप मुर्गियों के खुडों के ऊपर कपड़ा इस्तेमाल करेंगे तो जितनी मुर्गियों को रोशनी चाहिए होती है वो उनको नहीं मिलेगी। इससे ये होगा कि मुर्गियों की ग्रोथ भी रुक जाएगी और अगर अंडे वाली मुर्गी है तो अंडा देना भी छोड़ देगी या बहुत कम अंडा देगी। शॉपर लगाने का एक फायदा ये है कि जितनी मुर्गियों को रोशनी चाहिए होती है उतनी रोशनी उनको मिलती है। और दूसरा फायदा ये है कि अगर हमने कपड़ा लगाया हो, बारिश वगैरह आ जाए तो वो कपड़ा गीला होकर मुर्गियों के खुडों में नमी पैदा